वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने सैलाब मुतासरीन की जल्द बहाली के लिए जामिया पैकेज तलब कर लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने सैलाब मुतासरा काश्तकारों के लिए बहाली प्रोग्राम वादे करने का हुक्म दिया। बहाली पैकेज में इमदादी रकूम बढ़ाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि घर तबाह होने की वजह से फौरी वापस न जाने वाले खानदानों के लिए हर जिला में मार्की लगाने की हिदायत। सर्दी की आमद के पेश नज़र सैलाब मुतासरा खानदानों को हर जिला में मार्की में शिफ्ट किया जाएगा। वज़ीर आला ने मर्द व ख़वातीन के लिए अलहदा मार्की लगाने और खाने की सहूलियात फराहम करने का हुक्म दिया। उन्होंने कहा सैलाब मुतासरीन के घर आबाद होने तक चैन से नहीं बैठेंगे। लोगों के घर उजड़ गए, हम सुकून से कैसे बैठेंगे। सैलाब मुतासरीन की मुझसे बहुत ही तवक्कुआत हैं, इंशाअल्लाह उस पर पूरा उतरेंगे। आफात से बचने के लिए लाहे अमल बनाने की अशद ज़रूरत है। उन्होंने कहा हर साल सैलाब की वजह से नुकसान होता है, तवीलुल मुद्दती और कलीलुल मुद्दती पायदार पॉलिसियाँ बनाने की ज़रूरत है।